समर्स में स्वेटिंग की वजह से हमारे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज होते हैं, इसके लिए हमें बार बार शैम्पू करना पड़ता है बहुत ज़्यादा। और केमिकल बेस्ड शैम्पू हमारे बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देते हैं, रफ कर देते हैं और बहुत ही डैमेज करते हैं। तो इन सारी चीज़ों को प्रिवेंट करने के लिए आपने क्या करना है, आपने हॉट ऑयल ट्रीटमेंट है, आपने क्या करना है, आपने कोई भी ऑयल ले लेना है। ज़्यादा प्रेफरेबल है ये है कि आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कर लें, आंवला ऑयल का यूज़ कर लें। लेकिन अगर आपने काफ़ी देर से अपने हेयर्स में ऑयलिंग नहीं की तो आप ना फिर थोड़ा सा थिक ऑयल यानी कि कैस्टर ऑयल का यूज़ करें। अगर आपके ज़्यादा ही स्कैल्प ड्राई हो चुका है और आपके बाल ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं, आप कोई एक कैरियल ऑयल लेंगे, जैसे कि कोकोनट ऑयल हो गया, ये कैरियल ऑयल के तौर पे काम करेगा, यानी कि कैस्टर ऑयल को अब्जॉर्ब करवाने में, आपके हेयर्स में अच्छे से वर्क करने में हेल्प करेगा। तो आपने क्या करना है, आपने कैरियल ऑयल कोई सा भी ले लेना है, जैसे कि आंवला ऑयल हो गया, कोकोनट ऑयल हो गया, और उसके अंदर आपने थोड़ा सा कैस्टर ऑयल ऐड करना है। ऐड करके आप इसमें कोई और ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ ऑलिव ऑयल ऐड कर रही हूँ। तो इन सारे ऑयल को आपने मिक्स करके थोड़ा सा कर लेना है नीम गर्म। हमेशा आपने जब भी हॉट ऑयल ट्रीटमेंट अपने हेयर्स में करना है तो आपने हल्का सा गर्म करना है ऑयल को। ज़्यादा गर्म करेंगे तो ये आपके बालों को और डैमेज कर सकता है। तो आपने हल्का सा नीम गर्म अपने बालों में ऑयल लगाना है, लगा के मसाज करनी है 10 से 15 मिनट के लिए। अच्छे से मसाज करें प्रॉपर वे में। अगर तो आप ओवरनाइट के लिए लगा के छोड़ते हैं तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है ये आपके हेयर्स के लिए। लेकिन अगर अपने बालों में ऑयल को ओवरनाइट के लिए लगा के नहीं छोड़ना चाहते तो फिर आप आधे घंटे के लिए ज़रूर अप्लाई करें। नहाने से पहले आधा घंटा अपने हेयर्स में ऑयल अप्लाई कर लें और देन अपना हेयर वॉश कर लें। वीक में 2 दफ़ा अपने हेयर्स की ऑयलिंग ज़रूर करें और वीक में 1 दफ़ा आप हॉट ऑयल से अपने हेयर्स की मसाज कर सकते हैं। इससे आपके जितने भी डैमेज हेयर हैं वो भी ठीक हो जाएंगे और आपके जो स्कैल्प की डैंड्रफ है, ड्राइनेस है, वो भी दूर होगी। आपके बालों की ग्रोथ भी इम्प्रूव होगी।